ये है सैमसंग और टाटा का 20 साल पुराना फ़ोन, जिसने एक टाइम पर पूरी मार्केट पर कब्जा कर लिया था, लेकिन आज ये हमें किसी कबाड़े में पड़ा हुआ मिला है। तो चलिए देखते हैं टाटा का ये 20 साल पुराना फ़ोन क्या दोबारा से चालू हो पाएगा या नहीं। तो इसी को देखने के लिए जैसे ही हमने इसका ढक्कन हटाया तो पता चला इसके अंदर की बैटरी पहले ही किसी ने निकाल ली है। तो कोई बात नहीं, हमने एक लावा की पुरानी बैटरी ले ली है, इसमें लगाकर इसे चालू कर देखते हैं। जब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। तो चलिए अब इसको ऑन करके देखते हैं। तो जैसे ही हमने इसको ऑन किया तो भाई साहब हमारी होश उड़ कर रह गई। ये 20 साल पुराना फ़ोन आज भी ऑन हो रहा है। तो अब सैल्यूट है टाटा और सैमसंग को ऐसा फ़ोन बनाने के लिए। तो गाइस कमेंट करके जरूर बताएं, इससे पहले आपने टाटा का फ़ोन पहले कभी देखा था या नहीं।